Hi guys, welcome to today's session. So today's session is about a recent development that we have seen in the notification for IBPS PO, right? We know that recently it was out, the IBPS PO notification was out, and the vacancies were around 4,500, right? Somewhere around 4,500 vacancies were there, and a lot of banks were having NR, right? That is, they did not report the vacancies in there, like we can see here. Okay, like this was the notification, this was the original one with 4,455 vacancies, and you can see that a lot of banks have not announced their number of vacancies in here, right? So there is no change in that, but you can see there is a negative change, a bit of sad news here, that is, they have reduced, right? We know that sometimes they increase the vacancies. We have seen that in the past, that okay, NR ki wajah se, we see that okay, some of the banks later increase the number of vacancies, and but this time you can see here that there is a bit sad news that they have actually decreased the number of vacancies. Like here you can see we originally had 4,455 vacancies in here, but now it has been reduced by 500, and here you can see we have now 3,955 only. And in which bank we have seen the reduction? You can see Central Bank of India. It had 2,000 vacancies in here, but now it has only 1,500 vacancies in here, right? So you can see the number of vacancies have reduced in Central Bank of India, and it is across all the categories. Like you can see here in SC, it was 300, but now it is 225. In the ST, it was 150, now it is 112. Similarly, for OBC, there were 540 seats, but now there are only 404. For EWS, 200, now it is 150, and for unreserved, that is general category, open category, we will have 609 instead of 810. And similarly in the PWBD also, you can see that they have been reduced from 20 to 15, isn't it? So you can see a reduction of 500 vacancies is seen here. But again guys, we have seen in the past also, like a lot of bigger banks like Bank of Baroda or Bank of Maharashtra, Indian Bank, UCO Bank, right, Union Bank of India, mostly Bank of Baroda, you will see that they have not reported the vacancies in here as of yet. So we can hope that okay, they may come out with further vacancies, or it may increase, right? But currently we have seen a decrease in the number of vacancies, but will it have any impact on the examination or our preparation? Let's understand that also a bit, right? So here if you check the vacancy trend, you can see here that in 2024 we are having 3,955 vacancies, right? In 2023 we had somewhere around 900 vacancies lesser than this, right? So 3,049 vacancies, right? So you can see in 2023 we had something around 3,000 vacancies, some 3,050 vacancies, but now we have around 4,000 vacancies. So 1,000 vacancies are more here. So what will be the impact? We generally know that if the number of vacancies increase, the cutoff decreases, right? So you can see here that vacancies have increased over the previous year. So we can expect the cutoff to be on the lower side with respect to the last year. Like last year, you can see the general cutoff was 54.25. So now you can expect it to come down a bit, because like let's say in 2021, you can see here that the vacancies were almost around similar like we have in 2024, right? So 3,955 and 4,135, some 200 vacancies, 150 vacancies less, isn't it? So with that, you can see the cutoff is 54.25 for 2023, and for 2021, it is 50.5, right? So you can see here that we can expect it to drop a little, right? From 2023, which was 54.25, it can drop down a little. Thoda sa reduction ho sakta hai. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हम देख सकते हैं कि जैसे वेकेंसीज इंक्रीज होंगी ना, उसी तरह से आपका जो कट ऑफ है वो डाउन हो जाएगा, है ना? तो ये एक अच्छी चीज है कि ऑल्दो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं, जैसे मतलब यहाँ पर अगर हम कहें तो बुरा क्या हुआ है, ये 500 वेकेंसीज कम होने की वजह से, पहले हमारी वेकेंसीज कितनी थी, 4,455, राइट? तो उसकी वजह से हमारा जो कट ऑफ होता वो थोड़ा सा और लोअर होता, मतलब हो सकता था कि 40s में जाता, 48, 49, जैसे यहाँ पर देख सकते हो 2022 में इट वाज 49.75, राइट? ऑल्दो इन 2022
वी हैड अ ह्यूज नंबर ऑफ वैकेंसीज, 6400 वैकेंसीज है ना, तो कोरोना के टाइम पे दे हैड अ लॉट ऑफ वैकेंसीज इन देयर, बट हियर यू कैन सी द कट ऑफ इज ऑलमोस्ट सिमिलर, यहाँ पर 2022 एंड 21 में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन थोड़ा कम है एज कम्पेयर टू 2023. तो अब अगर हम उसी ट्रेंड को लेके चले फॉर 2024, द कट ऑफ विल बी टुवर्ड्स 50-51 ओनली, मतलब थोड़ा सा लो जाएगा, 54.25 से लो जाने की उसमें संभावना पूरी है. व्हाई? बिकॉज ऑफ द 1000 वैकेंसीज डिफरेंस. तो पिछले साल आपका 3049 था, इस साल 3955 है, सो फॉर दैट द वैकेंसीज मे रिड्यूस अ बिट, लेकिन जितना वो रिडक्शन हो सकता था, मतलब 1500 वैकेंसीज ज्यादा थी पिछले साल से, लेकिन अब 1000 वैकेंसीज हैं, तो और थोड़ा ड्रॉप डाउन हो सकता था, लेकिन फिलहाल तब भी ड्रॉप होगा, है ना. एंड अभी भी कुछ बैंक्स ऐसे हैं गाइस, देयर आर सम बैंक्स व्हिच हैव नॉट रिपोर्टेड देयर वैकेंसीज एज ऑफ येट. बैंक ऑफ बड़ौदा ने अभी तक वैकेंसीज रिपोर्ट नहीं की हैं, सो वी कैन हैव फर्दर इंक्रीज इन देयर, राइट. समटाइम्स वी सी दैट सम ऑफ द बैंक्स इंक्रीज द नंबर ऑफ वैकेंसीज, कैनरा बैंक कई बार इंक्रीज कर देता था, ऐसे बहुत बार हमने देखा है कि देयर आर सम बैंक्स व्हिच लेटर इंक्रीज द नंबर ऑफ वैकेंसीज एज पर द रिक्वायरमेंट्स इन देयर बैंक. तो हो सकता है कि कोई बैंक हो जो बाद में वैकेंसीज इंक्रीज भी कर दे, बट अगेन अभी जिस तरह से हुआ है कि 500 वैकेंसीज कम हो गई है, तो उसकी वजह से कट ऑफ जो थोड़ा और लो जा सकता था वो अब थोड़ा सा हाई हो सकता है, बट अगेन इट विल बी लोअर साइड, मतलब 54.25 से थोड़ा सा नीचे ही जाएगा, क्योंकि द वैकेंसी डिफरेंस यू कैन सी फ्रॉम प्रीवियस ईयर, मतलब 1000 ज्यादा वैकेंसीज है, तो कट ऑफ इज एक्सपेक्टेड टू बी ऑन द लोअर साइड एज कम्पेयर टू 2023. लेकिन हमें क्या करना है यहाँ पर कि अब हमें प्रिपरेशन बहुत अच्छे लेवल की रखनी है कि जो भी एग्जाम हो, जैसा भी एग्जाम आए, वी आर एबल टू स्कोर अबव 90th percentile, है ना. मॉक अगर दे रहे हो तो मेक श्योर दैट यू आर स्कोरिंग अबव 90th percentile. 90th percentile से नीचे की बात करनी ही नहीं है, वो फिर कोई भी मॉक हो, है ना, प्रिलिम्स लेवल का मॉक हो, कोई सेक्शनल टेस्ट हो, कोई टॉपिक वाइज टेस्ट हो, कोई भी मॉक दे रहे हो, कोई भी टेस्ट दे रहे हो, मेक श्योर दैट यू आर अबव दैट 90th percentile स्कोर, है ना. अगर टॉपिक वाइज टेस्ट दे रहे हो तो मेक श्योर दैट यू आर गेटिंग एवरीथिंग राइट. क्वेश्चन अगर पीडीएफ से कर रहे हो, कोई बुक से कर रहे हो, मेक श्योर दैट यू आर सॉल्विंग इट विद द टाइमर, क्योंकि अब आपका जो टाइमिंग का इशू है वो हो सकता है आपको हेल्प करे, है ना. टाइमिंग पे आपको खेलना पड़ेगा कि 20 मिनट्स में मुझे 35 क्वेश्चंस करने हैं इन द रीजनिंग सेक्शन, सो यू शुड हैव दैट पर्टिकुलर स्पीड फॉर योर रीजनिंग सेक्शन, फॉर योर क्वांट सेक्शन, फॉर योर इंग्लिश सेक्शन, फॉर द प्रीलिम्स, राइट, एंड सिमिलरली फॉर द मेंस ऑल्सो. तो अभी से अच्छे से प्रिपरेशन लेना शुरू कर दो. ये वैकेंसीज रिड्यूस जरूर हुई है और उसका इफेक्ट भी थोड़ा सा देखा जा सकता है कट ऑफ पे, बट अभी भी मैं यही कहूंगी कि कुछ इतना डिप्रेस होने की जरूरत नहीं है कि भाई वैकेंसीज कम कर दी है, क्या होगा. ऑल दो फाइनली एट द एंड ऑफ द डे वी रिक्वायर वन सीट, हमें एक ही सीट की जरूरत है और यहाँ पर हमारे पास सामने 4000 सीट्स है, राइट. सो प्रिपेयर वेल, गिव योर बेस्ट शॉट, आई एम श्योर दैट यू विल बी एबल टू मेक इट थ्रू, है ना. तो बैड न्यूज तो है कि हाँ, दे हैव रिड्यूस्ड इट फॉर 500 वैकेंसीज कम करी हैं, बट अगेन वी कैन हैव फर्दर इंक्रीज ऑल्सो, पर वो हो या ना हो हमें अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छी रखनी है ना. सो चलो, थैंक यू सो मच गाइज, आई होप आप लोगों को बस इन्फॉर्म करना था, तो इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, तो इस चीज से थोड़ा सा भी दुखी मत हो, ये नहीं कि हम लोग बहुत दुखी हो जाएंगे कि भाई अब कैसे करेंगे, क्या होगा, 500 वैकेंसीज कम हो गई है, वो सोच के कोई फायदा नहीं हुआ है. आपका कम हुआ है, अगर आपके लिए वैकेंसीज कम हुई है तो फॉर अदर्स ऑल्सो इट हैज रिड्यूस्ड, राइट. इट हैज रिड्यूस्ड फॉर एवरीबडी, इट इज नॉट दैट इट हैज रिड्यूस्ड फॉर ओनली अ सेट ऑफ पीपल, इट हैज रिड्यूस्ड फॉर एवरीवन आउट देयर, राइट. सो व्हाट इज कॉमन फॉर एवरीवन, यू शुड नॉट थिंक ओवर दैट, उसके बारे में सोच के कोई फायदा नहीं होता कभी, ठीक है. तो चलो, थैंक यू सो मच गाइस, आई होप आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और इतना कुछ दुखी होने की बात नहीं है. तो आई विल सी यू अगेन विद अनदर सेशन, होप यू आर डूइंग वेल. सो चलो, थैंक यू गाइस, विल सी यू अगेन विद अनदर सेशन. प्लीज टेक केयर, स्टे सेफ, हैव अ ग्रेट डे, थैंक यू सो मच.